अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं नवीद और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल XYZ बजीज़ पैरट। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि बर्ड के अंडों की तादाद कैसे बढ़ाई जाए। तो आइए शुरू करते हैं। तो ये वो मेडिसिन है जो आपने इस्तेमाल करनी है अंडों की तादाद बढ़ाने के लिए। इसको आप नोट कर लें। ये आपको आसानी से मिल जाएगी किसी भी बर्ड शॉप पे। अगर वहाँ से ना मिले तो लाहौर पाकिस्तान मेडिकल स्टोर है, वहाँ से तो बिल्कुल आसानी से मिल जाती है। इसकी प्राइस 425 ऊपर लिखी हुई है, लेकिन ये तकरीबन आपको मिलेगी 250 में, ये आपको मिल जाएगी। तो मैं इसका तरीका इस्तेमाल बताता हूँ आपको कि इसका तरीका इस्तेमाल क्या है और इसका रिज़ल्ट जो है वो 100% है जो कि मैंने इस्तेमाल की है। तो मैं आपको बता रहा हूँ कि इससे अंडों की तादाद अगर आपके पास 4, 5, 6 अंडे आ रहे हैं तो इसके इस्तेमाल से आपके पास 8, 9, 10, 12 के करीब भी अंडे आ सकते हैं, क्योंकि मेरे पास 11, 12 तक भी अंडे आए हुए हैं। लेकिन आम रूटीन में मेरे पास 9, 10 अंडे आ रहे हैं। इसका तरीका इस्तेमाल किया है वो मैं अभी आपको बताता हूँ, और ये आपने इस्तेमाल करनी है हफ्ते में 1 दफ़ा। इस्तेमाल कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। एक बोतल ले लें 1.5 लीटर की, क्योंकि मैं इसी में इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो आपने उस हिसाब से फिर अपने बर्ड के लिए जितनी आपको इस्तेमाल पानी चाहिए हो उस हिसाब से आपने पानी बना लेना। 1.5 लीटर की बोतल में पानी डालें। पानी आपने आराम इस्तेमाल करना है, जो कि टूटी पे आ रहा है आपका गीज़र का गर्म पानी आपने इस्तेमाल नहीं करना। अगर वो इस्तेमाल करें, क्योंकि आम रूटीन में आप डेली पानी चेंज नहीं कर सकते, या सुबह चेंज किया तो शाम को चेंज नहीं कर सकते। तो इसलिए बेस्ट ये है कि आप मोटर का पानी जो आम आ रहा है वो इस्तेमाल करें। और इतना सा पानी इसके अंदर डाल के उसके बाद आपने ये मेडिसिन ले लेनी है। और ख़ास तौर पे इसके इस्तेमाल का तरीका, कोई भी मेडिसिन सीरप आप इस्तेमाल करते हैं तो उसको पहले हिला लें इसी तरह। हिलाने के बाद इसको खोलें। इसके ऊपर से ये देखें, क्योंकि मैंने ऊपर सुराख किया हुआ है, ये स्टील पैक होगी, इसके ऊपर आप सुराख कर सकते हैं। सुराख करके ये आपने 4 कतरे इस्तेमाल करने हैं, मतलब कि ये आप डालें इसके अंदर, तो ये 4 कतरे आपने पानी में इस्तेमाल करने हैं। और इसके बाद पानी को, क्योंकि ये दवाई थोड़ी सी लिक्विड सख्त है, तो अच्छी तरह इसको हिला लें। और थोड़ी देर बाद ना हिलाने के आपको पानी की रंगत चेंज होती नज़र आ जाएगी। उसके बाद इसको आप फुल कर लें। फुल करने के बाद आप इसको इस्तेमाल कर लें। इस्तेमाल आपने पानी, आजकल क्योंकि सर्दियाँ हैं तो कोशिश करेंगे बाउल में पानी थोड़ा कम रखें। तो मैं बताता हूँ आपको पानी कितना रखना है। तो आपने पानी चेंज करना है। कोशिश करें सर्दियों में इतना सा पानी होना चाहिए। नज़र आ रहा है आपको, मैं आपको बाहर निकाल कर दिखाता हूँ। इतना सा पानी होना चाहिए जिसके अंदर आप पानी दे रहे हैं, ताकि बर्ड को ये भी 2 दिन पानी ये इस्तेमाल हो सकता है, ख़त्म नहीं होगा। और ये सिर्फ उन पेयर को आपने पानी डालना है जो अंडे ले कर रहे हैं। अगर अंदर उन्होंने अंडे ले कर दिए हैं या कुछ ने बच्चे निकाल दिए हुए हैं तो उनके लिए आपने नहीं इस्तेमाल करना। ये सिर्फ आपने हफ्ते में 1 दफ़ा ये पानी डालना है इसी तरह। तो ये पानी का आप इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा, क्योंकि मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, मुझे फ़ायदा हुआ है। इसलिए मैं चाहता था कि मैं अपने दोस्तों को भी बताऊँ, क्योंकि मुझे फ़ायदा हो रहा है।
तो इससे कम आपके पास 6, 7, 8, 10, 11, 12 तक भी अंडे आ सकते हैं, क्योंकि मेरे पास आए हैं और 10 तक अंडे फर्टाइल हो गए और 10 के 10 बच्चे भी निकले हैं मेरे पास। तो ये मेडिसिन आप दोबारा चेक कर लें। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक कमेंट करें और कमेंट में बताएं आपको वीडियो कैसी लगी है। शेयर करें ताकि आपके जो दोस्त हैं और दूसरे फ्रेंड हैं उनको भी फ़ायदा हो इससे। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।